ये है जी किया सिडोना 6 सिलेंडर इंजन। इसकी टाइमिंग आज हम आपको बताएंगे। पहले नंबर पे ये वाला पिस्टन जो है ना टॉप पे रखना है। पिस्टन टॉप पे होगा तो ये है इसकी टाइमिंग। ये वाली इधर निशान एक और दूसरी का ये निशान हो गया नीचे से। और ये गोल टिक देख रहे हैं इस पे बिठा के, और दूसरा ये वाली किम का ये निशान है। और इसको इधर रखना है, इसको ऊपर रखना है, और ये भी सामने सीधा, और ये भी बिल्कुल ऊपर। ये होगी एक साइड की। दूसरी ये है, ये गोल टिक देख रहे हो, ये भी इसके ऊपर होना चाहिए। ये भी अगर ये निशान ये वाले लाल कलर के देख रहे हो, ये ना भी हो मुश्किल नहीं है, लेकिन ये पिस्ट टॉप पे होने चाहिए। ये कैम यहाँ पे देख रहे हो, ये ऊपर होने चाहिए। ये भी, ये दोनों आमने सामने हैं की तरफ। और ये 5 नंबर देख रहे हो, ये भी ये आपस में बराबर है। ये दो है, ये नीचे जा रहे हैं, ये भी नीचे जा रहे हैं 5 नंबर के। ये है जी इसकी टाइमिंग, ये निशान है। और ये भी है, ये लेकिन इसमें रखना है आपने। ये गोल टिक है इसके अंदर, इस पे ये सामने इसके ऊपर रखने, और ये भी इसके ऊपर, ये ऊपर होना चाहिए टिक के देख रहे हो। और ये एल पंप है, इसकी कोई टाइमिंग नहीं है, ये आप जैसे बिठा दो। ये है सिडोना, इसका जो है ना कनेक्टर रॉड का प्रॉब्लम था। ये है कनेक्टर रॉड, इसमें फ़र्क था, साउंड टक टक की आवाज़ थी। अभी ये तैयार हो चुका है, अभी आगे की प्लेट लगानी है, उसके बाद इंशाल्लाह गाड़ी में फिट करके लगाएंगे।